नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रांजलि आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बहुत ही ज़्यादा कॉमन मिलने वाली परेशानी हमारे घुटनों में से कट कट यानी कि क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड के बारे में। दोस्तों, बहुत सारे लोगों को आए दिन ये परेशानी देखने को मिलती है और वो परेशान हो जाते हैं कि क्या मुझे ऐसी कोई घुटने से रिलेटेड परेशानी हो रही है या कोई दिक्कत है कि जिसके वजह से उनको इस तरह के साउंड उनके जॉइंट्स से, स्पेशली नी जॉइंट्स यानी कि घुटनों से सुनाई देता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि ये क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड के पीछे के क्या कारण होते हैं, क्या ये आपके शरीर के लिए डेंजरस है कि नहीं है, किन लोग रिस्क फैक्टर में होते हैं और उनके पीछे हम क्या ट्रीटमेंट प्लान ले सकते हैं जिससे हम अपने क्रैकिंग और पॉपिंग यानी कि कट कट के साउंड की परेशानी को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, आप इसको अंत तक ज़रूर देखें और मेरे साथ बने रहें दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम ये जानते हैं आखिर क्या होता है ये क्रैकिंग पॉपिंग साउंड या फिर जो कट कट वाला साउंड है। दोस्तों, जब भी हम बैठते हैं, बैठ के उठते हैं तो एक कट से साउंड हमको सुनाई देता है। ये कभी बहुत देर तक अगर आप एक ही पोस्चर में खड़े हैं, मूवमेंट किया तो आपको साउंड आ गया, तो इसको बोलते हैं कट कट की साउंड आना। लेकिन दोस्तों, लोगों का जो सबसे बड़ा क्वेश्चन होता है कि क्या ये हमारे लिए खतरनाक है, क्या ये कोई ऐसा सिम्टम है जिसके वजह से हमें आगाह कर रहा है कि आगे भविष्य में हमें कोई परेशानी हो सकती है। इसको जानने के लिए हमें पहले इसके कारण और सिम्टम्स को जानना है। दोस्तों, मैं दो तरह से आपको बताऊंगी कि जो चीज़ें खतरनाक है और जो नहीं है। सबसे पहले जो खतरनाक नहीं है उसके बारे में जान लेते हैं कि जो आपके भविष्य में परेशानी नहीं करेगा उसको जानते हैं। दोस्तों, अगर आपको कट कट के साउंड के साथ पेन नहीं है, अगर कोई दर्द नहीं हो रहा है आपको, तो आपको कुछ भी घबराने जैसी परेशानी नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको उसमें टेंशन नहीं लेना है। अब हम पहले ये जानते हैं कि अगर कोई घबराने वाली दिक्कत नहीं है तो क्यों हमें ऐसा साउंड आता है। उसके पीछे दोस्तों 3 कारण होते हैं कि जिनके वजह से जब भी हम खड़े होते हैं या अचानक से मुड़ते हैं तो हमें साउंड आना शुरू होता है। नंबर 1, दोस्तों, जो हमारा साइनोवियल फ्लूइड होता है, जो आप लोगों ने नाम सुना होगा, जो डॉक्टर्स बहुत आए दिन बोलते हैं कि आपके घुटनों के बीच का जो पानी है वो सूख गया है या जो फ्लूइड है वो सूख गया है। दोस्तों, बेसिकली वो क्या होता है, एक जेली जैसा, एक जेली चिपचिपा सा एक पदार्थ होता है, एक सब्सटेंस होता है जो हमारे नीज में पहुंचता है, प्रेजेंट होता है, उसको ग्रीस प्रोवाइड करने के लिए कि जब भी वो मूव कर रहा है तो 2 बोन्स के बीच में घर्षण ना हो, फ्रिक्शन ना है, इसके लिए उसमें एक ग्रीस ईश्वर ने दे के हमें भेजा है। तो इन्हीं साइनोवियल फ्लूइड में दोस्तों कभी कभी छोटे छोटे एयर बबल्स बन जाते हैं। जैसे आप समझ लें गुब्बारे होते हैं तो गुब्बारे काफ़ी बड़े होते हैं, लेकिन उसी तरह के छोटे छोटे एक बूंद जैसी स्ट्रक्चर्स बन जाती हैं जिसको एयर बबल बोलते हैं। यही एयर बबल जब रप्चर होते हैं, जब फूटते हैं तो कट से साउंड आपको सुनाई देता है। इससे आपको कोई दिक्कत वाली चीज़ नहीं, क्योंकि इसके साथ आपको कोई भी पेन नहीं मिल रहा है। दूसरा कंडीशन क्या होती है कि जो हमारे टेंडन्स और लिगामेंट्स हैं, जो उनकी ऐसी बनावट होती है कि जब हम अचानक से पैर खड़ा करते हैं तो हम स्ट्रेस्ड होते हैं। स्ट्रेस होने की वजह से भी उनमें से कभी कभी साउंड आता है जो कि बिना पेन के होता है, पेनलेस होता है। तो ये भी एक बहुत ही साधारण सी कंडीशन है, इसमें आपको कोई भी घबराने जैसी बात नहीं है। तीसरी कंडीशन इसके साथ एक और होती है कि जो हमारे नी के ऊपर एक स्ट्रक्चर होता है, आप कैप जैसा समझ लें, तो हर इंसान का वो नी स्ट्रक्चर डिफरेंट होता है। तो कभी कभी नी के स्ट्रक्चर के वजह से जब हम मूवमेंट्स देते हैं तो हमें पेनलेस साउंड सुनाई देता है, जो कि हमारे नी के लिए कोई भी घातक कंडीशन नहीं कॉज करता। तो ये 3 ऐसी कंडीशंस हैं जिसके वजह से हमें साउंड सुनाई देता है, जो कि कोई टेंशन और परेशानी वाली चीज़ नहीं है, उससे आपको टेंशन नहीं लेना है। अब बात करते हैं किस समय आपको घबराहट और घबराहट नहीं तो किस समय आपको अटेंशन रखना है या किस समय आपको ध्यान रखना है कि नी से रिलेटेड कोई परेशानी हो रही है। एक कंडीशन दोस्तों तो होती है कि जब भी आप मूवमेंट करें या जब आप खड़े हुए साउंड के साथ आपको पेन आ रहा हो, तो ये एक
पॉइंट होता है जिससे आपको थोड़ा सतर्क होना चाहिए कि आपके नी में दिक्कत बढ़ रही है। चाहे वो स्टिफनेस वाला पेन आ रहा हो, चाहे आपको सीवियर पेन आ रहा हो, या आपको लग रहा हो मसल्स में बहुत या टेंडन्स में बहुत सीवियर पेन आ रहा हो, इस तरह के अगर लक्षण के साथ कट से साउंड आ रहा है तो हमें अवेयर होने की आवश्यकता है। अब ये किन किन कंडीशंस में आ सकता है हम ये बात करते हैं। एक है इंजुरी। अगर आपको रिसेंटली कोई चोट लगी, स्पेशली उन लोगों में ये बहुत प्रोन समस्या पाई जाती है जो स्पोर्ट पर्सन्स हैं, लंबा जॉगिंग करते हैं, वेट लिफ्टिंग करते हैं, या सीढ़ियों पे चढ़ना उतरना बहुत सामान लेकर जिनको है, उन लोगों में ये समस्या बहुत ज़्यादा आम देखने को मिलती है। तो अगर रिसेंटली कोई इंजुरी हुई है, उसके बाद आपको दर्द के साथ ये दिक्कत आ रही है, तो आपको सचेत होने की आवश्यकता है। सेकंड, अगर आपकी कोई रिसेंटली सर्जरी हुई थी, नी की सर्जरी जैसे आपकी हुई है, उसके बाद आपको कट के साथ साउंड के साथ दर्द आ रहा है, तो भी आप सचेत हो जाएं, आप अपने डॉक्टर से अवश्य मिलें ताकि उन पूछें कि आपको ऐसा प्रॉब्लम क्यों निकल के आ रही है। तीसरी परिस्थिति दोस्तों ये हो सकती है, अगर आप दोस्तों अर्थराइटिस की परेशानी से ग्रसित हैं, आपको अर्थराइटिस है, स्पेशली ऑस्टियोआर्थराइटिस जो होता है उसमें हड्डियां अंदर से कमज़ोर होने लग जाती हैं, खोखली होने लगती, जिसके फलस्वरूप आपको दर्द बढ़ता है, सूजन भी तब आपको देखने को मिलेगी, आपको साउंड भी कट कट का मिलेगा, और क्योंकि अंदर से आपकी हड्डियां खोखली हो रही हैं। तो इस सिचुएशन में भी आपको सचेत होने की आवश्यकता है कि आपकी हड्डियों में दिक्कत होने की वजह से आपको दर्द और साउंड सुनाई दे रहा है। फोर्थ कंडीशन दोस्तों होती है कि अगर आपके शरीर में कैल्शियम और विटामिन डी की डेफिशिएंसी है, तो इस परिस्थिति में भी आपको साउंड मिलेगा और दर्द भी मिलेगा, क्योंकि विटामिन डी हमारे कैल्शियम एब्जॉर्प्शन के लिए बहुत ज़्यादा मददगार होता है। इसलिए जब अगर डी कम होगा शरीर में, विटामिन डी, तो धीरे धीरे कैल्शियम एब्जॉर्प्शन कम हो जाएगा, और आप एक बार कैल्शियम कम हो गया आपके शरीर में तो आपकी हड्डियां अंदर से कमज़ोर होने लगेंगी, जिसके फलस्वरूप क्या होता है कि धीरे धीरे साइनोवियल फ्लूइड पे भी इसका असर आने लगता है, वो कम हो जाता है, सूखने लगता है, उसमें घर्षण में दिक्कत होती है। तो जब भी आप खड़े होते हैं तो आपको एक स्टिफनेस, एक अकड़न दिखती है आपके पैरों में। अर्थराइटिस के केस में भी ऐसा होता है कि हाँ, बहुत ज़्यादा स्टिफनेस के साथ पेन होता है, रेडनेस होती है, तो आपको सतर्क होने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है। अब हम बात करते हैं इनके रिस्क फैक्टर की, कौन से लोग इसके लिए बहुत ज़्यादा रिस्क में आते हैं। दोस्तों रिस्क में जैसे मैंने बताया कि स्पोर्ट पर्सन जो भी हैं, जो स्पोर्ट से बिलोंग करते हैं लोग, चाहे वो रनिंग वाले लोग हों, क्रिकेटर्स हों, टेनिस खेलने वाले, जिनमें इनके लेग मूवमेंट्स बहुत ज़्यादा हों, या कोई भी एथलीट्स हो जिसमें आपके लेग का बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट होता है, वो लोग प्रोन होते हैं इस तरह की बीमारियों के लिए। दूसरा है, अगर शरीर का वज़न ज़्यादा है, लाइक आप ओबेस्ड हैं, ओबेसिटी से ग्रसित हैं, तो भी आपके पूरे शरीर का वज़न आपके नी और आपके एंकल्स पे होता है, और अगर अंदर से हड्डियाँ आपकी कमज़ोर हैं तो आपके नी पे इसका असर आना शुरू हो जाता है। तीसरे, अगर आप रिसेंटली ऐसे लाइफस्टाइल जी रहे हैं कि जैसे आपको सीढ़ियों पे बहुत ज़्यादा चढ़ना उतरना है, और वो भी सामान लेकर अगर आप चढ़ उतर रहे हैं, तो भी आप बहुत प्रोन हैं इस तरह की बीमारियों के लिए। साथ ही अगर आप लाइक आपकी बोन्स बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपको रिसेंटली ऑस्टियोआर्थराइटिस डायग्नोज हुआ है, देन यू आर वेरी प्रोन टू गेट दिस टाइप ऑफ इश्यूज़। तो ये कुछ ऐसी कैटेगरीज हैं जिसमें लोग ज़्यादा प्रोन होते हैं इस तरह की परेशानियों के लिए। ट्रीटमेंट प्लान के बारे में अगर हम बात करें तो दोस्तों इसका कोई डायरेक्ट ट्रीटमेंट नहीं मिल सकता। जो मैंने 3 केस बताए जिसमें आपको पेन नहीं है, तो उसमें कोई ट्रीटमेंट लेने की आपको आवश्यकता नहीं है, इट्स अ नॉर्मल थिंग, उसमें आपको चिंता की विषय ही नहीं है। जिनमें पेन का केस आया है तो उनमें अगर इंजरी या सर्जरी का केस रहा है तो सबसे पहले आप अपने डॉक्टर से मिलें, उनको बताएं कि सर्जरी के बाद या चोट लगने के बाद आपको ये दिक्कत हुई, तो उसके अकॉर्डिंग फिर मेडिसिन आपको दी जाएंगी। और उसमें आप नी कैप पहनते हैं या जो बैंडेजेस लगाते हैं तो उनमें काफ़ी आराम मिलता है उन पेशेंट्स को। अगर आपको अर्थराइटिस जैसी कंडीशन रही है या ऑस्टियोआर्थराइटिस रही है तो उसमें उसके अकॉर्डिंगली दवा दी जाती है, और इस सब से रिलेटेड मैंने चैनल पे वीडियोस भी हैं। अगर आपको पता चल गया है कि इस कारणवश आपको दर्द हो रहा है या साउंड आ रहा है तो उससे रिलेटेड वीडियो आप मेरे चैनल पे देखिए, वो आपको मिल जाएगा। विटामिन डी का भी वीडियो मैंने डाला हुआ है, तो अगर आपको विटामिन डी या कैल्शियम की डेफिशिएंसी आई है तो उसको भी आप ध्यान में रखिए, उसके लिए सप्लीमेंट्स लें, क्योंकि बेस्ट सबसे पहले होता है कि आप सप्लीमेंट्स कवर कर लें तो ऑटोमेटिकली आपकी कंडीशन काफ़ी हद तक बेटर होने लग जाती है। तो ट्रीटमेंट आपको
आपके ऑन द बेसिस ऑफ कॉज हमें प्रोवाइड करना होता है। इसके लिए डायरेक्टली आप कोई ट्रीटमेंट प्लान नहीं यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको दोस्तों इस तरह की दिक्कत है तो पहले उन भ्रांतियों से बाहर आएँ कि आपको कोई दिक्कत हो रही है। अगर पेन नहीं है, घर में और किसी भी प्राणी को ऐसा हुआ है तो उनको समझाएं कि कोई टेंशन वाली चीज़ नहीं है, इससे कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन अगर दर्द के साथ हो रहा है तो आप पहले इसको दिखाएं कि उसके पीछे का आखिर कारण क्या रहा है। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक ज़रूर करें, शेयर करें दोस्तों इसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स और रिलेटिव्स के साथ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मिलते हुए इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए थैंक यू सो मच। स्टे सेफ एंड हेल्दी।